हर सुबह ये किसान मुर्गियों के अंडे जमा करता था। जिंदगी सादा थी और खुशियों से भरी। लेकिन एक सुबह कुछ अजीब हुआ। एक इंडा गायब था। अगले दिन फिर वही हुआ, एक और इंडा गायब। तो उस रात किसान ने छिपकर निगरानी करने का फैसला किया और फिर उसने देखा मुर्गी अपना ही अंडा चुरा कर ले जा रही थी। वो अंडा जंगल के अंदर ले गई और पत्तों के नीचे छिपा दिया। किसान ने पूछा, तुम अपना अंडा क्यों छिपा रही हो? मुर्गी बोली, क्योंकि तुम हमें अच्छा खाना नहीं देते। इस दिन से किसान ने मुर्गियों को सबसे अच्छा खाना देना शुरू कर दिया। लेकिन फिर भी मुर्गी रोने लगी क्योंकि किसी ने लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया।